भगवान श्री श्री आनंद मूर्ति जी, जिसे हम भक्तगण प्यार से बाबा भी कहते हैं, ने कहा है, किसी अवस्था में यदि मन में पाप आ जाए और वह यदि कर्म रूप ग्रहण न किया हो तो एक बार उच्च स्वर में कीर्तन कर लेने से उस पाप का बीज नष्ट हो जाता है। बाबा नाम केवलम, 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 बाबा नाम केवलम।